मोदी जी ने पहली बार अभी 2 साल पहले 3 साल पहले अहमदाबाद सीरियल ब्लास्ट पर बोला। अब बोला कि मैं अभी तक चुप था, इसलिए नहीं बोला क्योंकि मैटर सब जुडिस था। तो हमको गर्व होना चाहिए ऐसे प्रधानमंत्री पे कि जिनकी आस्था इस लोकतंत्र में, इस डेमोक्रेसी में, इस कॉन्स्टिट्यूशन में इतनी है कि उनके ऊपर एक टेररिस्ट अटेम्प्ट होता है और वो कहते हैं कि ये अंडर जुडिशियल ये परव्यू था, इसीलिए जब तक उसका वो कंप्लीट नहीं हुआ तब तक मैंने बोला नहीं।